आज दिनांक 4 जनवरी 2023 को ग्राम पंचायत सलयाम में मुख्यमंत्री आवास भू अधिकार आवास योजना के अंतर्गत भूखंड प्रमाण पत्र वितरण किए हितग्राहियों को प्रमाण पत्र दिया किए गए, जिसमें ग्राम पंचायत के जनपद श्री बल्लू लोधी एवं पटवारी श्री हरिशंकर शर्मा जी, आनंद सरपंच का छोटा भाई श्री राम कल्ला, मेंबर आदिवासी और राजू लोधी। हितग्राही को प्रमाण पत्र दिए गए रवि जाटव, राजू लोधी और शीशपाल पाल, फूल सिंह जाटव, राजेंद्र गुर्जर, बीरबल गुर्जर, जिनको प्रमाण पत्र वितरित किए गए राजेंद्र गुर्जर, बीरबल गुर्जर, राजू लोधी, रवि जाटव, फूल सिंह जाटव, शीशपाल पाल और भी कई अन्य लोग शामिल थे। सभी हितग्राहियों ने मुख्यमंत्री आवासीय भू अधिकार आवास योजना की सराहना की और मुख्यमंत्री श्री शिवराज सिंह चौहान जी मध्य प्रदेश शासन द्वारा चलाई जा रही कई जनकल्याणकारी योजना का लाभ लेकर खुश दिखे। महाराज देखो वीडियो बनाना जाऊंगा छोटी सी। अरे मैं